हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की ओर से आज मैं आपके लिए पेश करता हूं यामाहा नेचुरल साउंड स्टीरियो रिसीवर। इसका मॉडल नंबर है RX396 RDS। दोस्तों ये RX396 RDS जो कि RDS सीरीज़ में है, इसमें 50 वाट पर चैनल, 200 वाट में ये एम्पलीफायर है 4 चैनल में। और दोस्तों बिल्कुल मिंट कंडीशन में, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, बिल्कुल न्यू कंडीशन में ही मेरे पास ये रिसीवर आया है। और मैं चलिए इसके कुछ फंक्शन आपको बता देता हूँ, फिर वर्किंग दिखाऊंगा। स्टैंड बाई पावर ऑन ऑफ यहाँ से करेंगे, ये देख सकते हैं। और स्पीकर ए, स्पीकर बी, चार्ज स्पीकर आप चला सकते हैं इसमें। बाकी इसका ये दिखा देता हूँ, सिलेक्टर्स में टूनर, फोनो, आप टर्नटेबल भी इससे चला सकते हैं। CD, टेप 1 MD और टेप 2 मॉनिटर के लिए, ऑक्स के लिए 4-5 प्रोडक्ट आप इसमें लगाकर आराम से चला सकते हैं। ये मेन इसका वॉल्यूम है, मास्टर वॉल्यूम। ये FM के लिए ट्यूनिंग, अप एंड डाउन, एडिट, ट्यूनिंग मोड, स्टीरियो और मोनो के लिए, FM के लिए, AM FM बैंड के लिए, मेमोरी दोबारा भी आप इससे सेट कर सकते हैं। सभी चैनलों को मैंने सेट करे हैं, मैं आपको चला कर दिखाऊँगा। और यहाँ देख सकते हैं ये RDS मोड, ये फ्रिक्वेंसी इसकी, और ये EDN, ये लोडनेस वॉल्यूम। अक्सर आपने देखा होगा ऑन ऑफ ही वॉल्यूम आता है लोड, इसमें लोडनेस का, लेकिन यामा में ये लोडनेस वॉल्यूम वो दिया हुआ है, इससे आवाज़ की क्वालिटी बहुत शानदार हो जाती है। बैलेंस के लिए, ट्रेबल बेस के लिए। और ये हेडफोन आप यहाँ लगा सकते हैं। तो चलिए कोई सॉन्ग प्ले करता हूँ। पहले चलिए मैं FM ही चला कर दिखा देता हूँ। ये इसका FM है, यहाँ से आप ट्यून कर सकते हैं। लव गुरु को सुन रहे हैं आप रेडियो सिटी 91.1 FM पर। बातें इश्क मोहब्बत की शुरू हो चुकी हैं। एक लिसनर ये देखते हैं। और पहले वक्त है कि अपनी बातचीत कौन से, ये मेमोरी दोबारा भी सेट किए गए हैं। Prime Minister Silvio Berlusconi passed away at Milan's hospital today. He was ये इसका FM है, टूनर बहुत शानदार है, स्ट्रॉन्ग स्टेशन है, सब क्लियर स्टेशन चल रहे हैं। और दिखा देता हूँ ये फ़ोनों के लिए, आप यहाँ से टर्नटेबल चला सकते हैं। ये CD के लिए, ये टेप मॉनिटर 2, टेप 1 MD के लिए। और ऑक्स पे मैंने USB प्लेयर लगाया है, मैं आपको कुछ चलाकर उसमें दिखा देता हूँ। ये ऑक्स तो ये देख सकते हैं। क्या यही प्यार है। सबसे पहले दिखाता हूँ बेस। ओ दिल तेरे ये ट्रेबल के लिए, कहीं लगता नहीं, वक्त गुजरता नहीं। ये बैलेंस, क्या यही प्यार है। ये लोडनेस, यही प्यार है। ये फ्लैट, ये डाउन। तेरे बिन कहीं लगता नहीं, वक्त गुजरता नहीं। ये मोड RDS, क्या यही प्यार है। ऑफ एंड ऑन, हाँ यही प्यार है। देख सकते हैं। बहुत शानदार आवाज़ है दोस्तों, बहुत साउंड क्वालिटी, इफेक्ट बहुत अच्छा आ रहा है, देख सकते हैं। और ये टूनर के लिए, और 50 वाट पर चैनल में, 200 वाट में ये एम्पलीफायर आपने देखा, जिसमें रेडियो FM, और आप इससे टर्नटेबल भी चला सकते हैं। CD ऑप्शन, टूनर, ऑक्स, टेप 1, टेप 2 मॉनिटर के लिए। बिल्कुल न्यू कंडीशन है। चलिए कनेक्शन और बैक साइड इसकी दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये इसकी बैक साइड है। ये 2 AC आउटलेट दे रखे हैं। अभी कोई भी प्रोडक्ट इसमें यहाँ AC ले सकते हैं, चला सकते हैं। और ये सेक्शन A में मैंने 2 स्पीकर अपने लगाए हुए थे,
सेक्शन बी में भी 2 आप चला सकते हैं, चारों एक साथ भी चला सकते हैं और अलग अलग भी। बाकी ये है इसकी डिटेल, यामा मॉडल नंबर RX 396 RDS। और यहाँ देख सकते हैं यामा कॉरपोरेशन, मेड इन मलेशिया। टेप सिलेक्टर्स में दिखा देता हूँ। टेप 2 रिकॉर्डिंग प्ले के लिए और टेप 1 MD रिकॉर्डिंग प्ले के लिए। ऑक्स में ये यूएसबी प्लेयर मैंने अपना लगाया हुआ था। ये CD के लिए, ये फ़ोन हो, यहाँ आप टर्न टेबल चला सकते हैं। बाकी ये FM के लिए मैंने इसी तार, इसमें एक सॉकेट भी आता है, इसके सॉकेट का एक जैक, तो मैंने तार यूँ ही लगाया हुआ था। बाकी ये ग्राउंड और ये AM के लिए आप रेडियो यहाँ से चला सकते हैं। और कंडीशन आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन है, एकदम न्यू कंडीशन की तरह ये मेरे पास आज पीस आया है। तो चलिए मैं इसका प्राइस आपको बताता हूँ। तो देखा दोस्तों आपने, ये हमारा यामा नेचुरल साउंड स्टीरियो रिसीवर और बहुत अच्छी कंडीशन में है, बिल्कुल न्यू कंडीशन में ही है, मेरे पास आज पीस आया है ये। तो ये किसी भाई ने लेना हो, परचेज़ करना हो, तो मैं इसको देता हूँ केवल 15,000 ओनली, 15,000 रुपये का ये आपको मिलता है। इसको लेने के लिए आप मुझसे मिल सकते हैं या संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।